क्रिकेट क्रॉनिकल्स और चंद्रेश पे आप सबका स्वागत है। पहले दिन का खेल लॉर्ड्स टेस्ट मैच का तीसरा टेस्ट मैच, ऐसा लग रहा था हम एक पुराना टेस्ट मैच देख रहे हैं क्योंकि बहुत धीमा दिन था। बहुत धीरे से रन बने, बहुत कुछ देख देख कर खेलना पड़ा और सब उल्टा हो रहा था। इंग्लैंड ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाज बल्लेबाजी करने का फैसला किया। बैस बॉल में हमेशा जो है वो पहले गेंदबाजी करने का फैसला करते हैं, पर कहीं ना कहीं पिच को देखते हुए उन्होंने फैसला किया कि हम पहले बल्लेबाजी करेंगे। और बहुत धीमा दिन था, बहुत स्लो हुआ सब कुछ। अ, और आई थिंक एक अगर मैं कहूँ तो इंडिया से गलती ये हुई कि वो एंगल्स को समझ नहीं पाए, वो फील्ड पोजीशंस को थोड़ा समझ नहीं पाए, और वो जो लॉर्ड्स का जो फेमस स्लोप है उसको समझ नहीं पाए। क्योंकि दो कैच छूटा। पहला कैच तो थोड़ा आसान था, जो कप्तान ने छोड़ा गली के क्षेत्र में ऑली पोप का पहले ही गेंद पर, और उसके बाद फिर एक जो है वो राहुल के आगे गिरा, और एक रनआउट भी छूटा जो जायसवाल ने मिस किया ऑली पोप का। तो उनको 3 जीवन दान मिला, पर ओवरऑल अगर देखा जाए तो आई थिंक इट वाज अ डे वेयर इंग्लैंड रूल्ड। और इंग्लैंड का दिन था आज का दिन। 251 ही बनाया उन्होंने 4 विकेटों के नुकसान पर दिन उनका था। और पर भारत ने बैस बॉल पर रोक लगाई और वो एक जीत आप मानोगे। पूरे दिन में सिर्फ 251 रन बने 4 विकेटों के नुकसान पर, बट सिर्फ 83 ओवर हुए। शुरुआत बहुत धीमी हुई बेन डकेट और जैक क्रॉली की तरफ से। उन्होंने 43 रन जोड़े। और दूसरी तरफ जो है वहां पर नीतीश कुमार रेड्डी, जसप्रीत बुमराह एक ही बदला हुआ इंडिया की टीम में, जसप्रीत बुमराह आया कृष्णा की जगह पर। और बहुत धीमा शुरुआत हुआ। नीतीश कुमार रेड्डी ने अपने पहले ही ओवर में 2 विकेट निकाले। उन्होंने पहले बेन डकेट को एक खराब गेंद पर कॉट बिहाइंड किया पीछे की तरफ, और उसके बाद जैक क्रॉली को उसी ओवर में ऑली पोप के मिस के बाद ही उनको आउट किया। पहले ही ओवर में कॉट बिहाइंड, जबरदस्त गेंद थी वो, और 44 पर 2 हो गए थे। और उसके बाद 109 रन की साझेदारी हुई ऑली पोप और जो रूट के बीच में। मैंने जैसे कहा, ऑली पोप को 3 जीवनदान मिले, और उसके बाद जो रूट ने बहुत बढ़िया तरीके से एक हैंड बचा के रखा, 99 रन बनाया एंड में। 191 गेंदों में 9 चौके मारे, बहुत बढ़िया। और आज पूरे दिन इंग्लैंड ने कोई छक्का नहीं मारा। ये मेरे ख्याल से एक जबरदस्त स्टैट होगा बैस बॉल की बनस्पत। तो 153 पर तीसरा विकेट गिरा। टी के पहले ही गेंद पर ऑली पोप आउट हुए कॉट बिहाइंड जडेजा की गेंदबाजी पर। और हैरी ब्रुक को जबरदस्त तरीके से जसप्रीत बुमराह ने चलता किया 172 के स्कोर पर। उन्होंने 11 रन बनाए, और एंड में एक साझेदारी हुई जो कप्तान बेन स्टोक्स और जो रूट के बीच में, जो अभी भी चल रही है। 251 पर 4 है। और बुमराह ने 1 विकेट निकाला, 2 विकेट नीतीश कुमार रेड्डी ने निकाला, और 1 विकेट रविंद्र जडेजा ने निकाला। पर आज भारत के लिए, जैसे मैंने कहा, थोड़ा एंगल समझने में थोड़ी दिक्कत हो गई, स्लोप को समझने में दिक्कत हो गई। पर आई थिंक उससे भी ज्यादा ये एक बात थी कि आज जो है आपके उप कप्तान ऋषभ पंत फील्ड से बाहर थे, और लेग साइड पर वो जो बॉल बहुत ज्यादा मूव हो रहा था, उसमें जो है वहां पर कलेक्ट करते वक्त उनके लेफ्ट हैंड पर लग गया था। तो आई थिंक दैट इज बिट ऑफ अ वरी, बिकॉज उनके जगह पर ध्रुव जुरल आए विकेट कीपिंग करने के लिए। पर ओवरऑल इट वाज अ वेरी इंटरेस्टिंग डे, वेरी इंटरेस्टिंग डे। बहुत हार्ड फॉट डे था। और अच्छा लगा, इंडिया के खिलाड़ी जो है बार बार ताना मार रहे थे इंग्लैंड के खिलाड़ियों को। खास तौर पर कप्तान शुभमन गिल कह रहे थे नो एंटरटेनिंग क्रिकेट, नो एंटरटेनिंग क्रिकेट। और दूसरी तरफ मोहम्मद सिराज ने भी जो रूट को ताना मारा, बैस बॉल, मुझे बैस, आई वांट टू सी बैस बॉल, ऐसा दे बोल रहे थे। पर कुछ हुआ नहीं। बहुत ही धीमा दिन था, बहुत ज्यादा धीमा दिन था। अब पता नहीं कि ऋषभ पंत का क्या स्टेटस है। और याद रखें, ऋषभ पंत अगर बल्लेबाजी करना चाहते हैं तो उनको वो कर पाएंगे, पर क्या वो डॉक्टर्स उनको ओके देंगे या नहीं, वो देखना पड़ेगा। आई थिंक दैट्स द वन थिंग दैट वी नीड टू बी वरीड अबाउट। पंत को लेकर थोड़ी दिक्कत होगी। जोफ्रा आर्चर वापस आ चुके हैं इंग्लैंड की टीम में, तो दोनों तरफ उनके प्रमुख तेज गेंदबाज वापस आ चुके हैं। सो लेट्स सी व्हाट हैपेंस ऑन डे 2। ओवरऑल पहला दिन इंग्लैंड के नाम 70%, पर भारत ने अच्छी तरह से फाइट किया आज के दिन। 4 ही विकेट गिरे, पर धीमा दिन था। 251 पर 4। दोनों उतने नाखुश नहीं होंगे, दोनों टीम नाखुश नहीं होंगे। पुराना स्टाइल का क्रिकेट था, अच्छा लगा देखकर। काफी वक्त के बाद इतना धीमा क्रिकेट देखने को मिला। और आई थिंक दैट जैसे जैसे और मैच बढ़ता जाएगा, आई थिंक द पिच विल स्लो डाउन फर्दर। एंड लेट्स सी व्हाट हैपेंस। वेदर अच्छा है अगले कुछ दिनों में लंदन में। इट्स गोइंग टू बी इंटरेस्टिंग टू सी व्हाट हैपेंस इन द कमिंग डेज।
आज के लिए बस इतना ही, अपना ख्याल रखिए। गुड बाय एंड गॉड ब्लेस।